अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मेरे पास आ चुका है Vivo Y200। Vivo का लेटेस्ट मॉडल है। आज हम इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग से पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस की। इस फ़ोन की रिटेल प्राइस 8GB 256GB वाले वेरिएंट की 66,000 रखी गई है। आफ्टर डिस्काउंट आपको मार्केट से 60,000 तक ईजिली मिल जाएगा। और 8GB 128GB वाले वेरिएंट की जो प्राइस है वो 60,000 रखी गई है। आफ्टर डिस्काउंट आपको 54,000 तक ईजिली मिल जाएगा। बात की जाए बॉक्स की तो वीवो का एक्चुअल डिज़ाइन दिखाया गया है। Y200 की ब्रांडिंग है, 8GB 256GB की ब्रांडिंग है। बॉक्स के राइट पर वीवो की ब्रांडिंग है, लेफ्ट साइड पर भी वीवो की ब्रांडिंग है और टॉप पर आप देख सकते हैं 8GB 256GB वाला वेरिएंट है। इसके अलावा इस फ़ोन के मेन हाइलाइट्स दिए गए हैं बैक साइड पर, या आप अगर पढ़ना चाहें तो ये भी पढ़ सकते हैं। तो जल्दी से करते हैं फ़ोन को अनबॉक्स। सबसे पहले डिवाइस दी गई है, डिवाइस को रख देते हैं साइड पर और जो बाकी बॉक्स कंटेंट्स हैं वो देख लेते हैं। तो एक सिलिकॉन केस दिया गया है और केस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये एक प्लस पॉइंट होता है कि कंपनी केस जो है वो बॉक्स के अंदर ही अवेलेबल करवा देती है। इसके अलावा कुछ पेपर वर्क है जिसमें क्विक स्टार्ट गाइड है, वारंटी कार्ड है और एक चार्जिंग केबल दी गई है जो कि टाइप सी चार्जिंग केबल है और इस केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा एक अडाप्टर दिया गया है जो कि वीवो का फ्लैश चार्ज 80 वाट वाला बड़ा अडाप्टर है और इसका वेट काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा एक सिम इजेक्टर पिन दी गई है। इसके अलावा बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। रखते हैं इन चीज़ों को साइड पर और आ जाते हैं हम अपनी डिवाइस की तरफ। ये है हमारी डिवाइस, इसके ऊपर एक रैप दिया गया है, इसको मैं उतार लेता हूँ। टाइटेनियम सिल्वर कलर में है ये फ़ोन मेरे पास और कलर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। फ़ोन को मैं ऑन कर देता हूँ और बात कर लेते हैं इस फ़ोन के फ़िज़िकल ओवरव्यू की। इस फ़ोन के फ्रंट पर 6.67 इंचेस का एमोलेड पैनल दिया गया है जो कि 1080 पिक्सल डिस्प्ले के साथ आता है। इसके अलावा 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है इस फ़ोन में। फ्रंट कैमरा की बात की जाए तो फ्रंट पर दिया गया है 32 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा। फ़ोन के राइट पर पावर बटन, वॉल्यूम नॉब पर कीज दिए गए हैं। टॉप पर एक माइक है, लेफ्ट साइड पर कुछ भी नहीं दिया गया। और अगर बॉटम साइड की बात की जाए तो एक सिम ट्रे है, चार्जिंग पोर्ट है और इसके अलावा माइक है और स्पीकर दिया गया है। डुअल स्पीकर्स के साथ आता है ये फ़ोन। सिम ट्रे में आपको निकाल के दिखा देता हूँ। इस फ़ोन में 2 सिम कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं एक ही टाइम पर, या फिर एक सिम कार्ड और एक एसडी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। बैक साइड पर आ जाते हैं। बैक साइड पर आप कैमरा मॉड्यूल देख सकते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया गया है और साथ में 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा दिया गया है। डुअल एलईडी फ्लैश है। इसके अलावा ऑरा लाइट दी गई है। ये जो दूसरी फ्लैश है ये मेरे ख़्याल में डमी फ्लैश लाइट है। इसके अलावा वीवो की ब्रांडिंग है और बैक साइड पर स्क्रैचेस नहीं लगेंगे ईजिली क्योंकि ये मैट फिनिश में आती है। फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। फ़ोन को मैं सेटअप कर लेता हूँ और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिंगरप्रिंट अंडर डिस्प्ले दिया गया है इस फ़ोन में। फिंगरप्रिंट और फेस लॉक दोनों को मैं सेटअप कर लेता हूँ ताकि इन दोनों की स्पीड में आपको चेक करवा सकूँ। हाँ, वीवो का जो फिंगरप्रिंट है वो वैसे ही फास्ट होता है, आप देख सकते हैं काफ़ी जल्दी ये एनरोल हो रहा है। एंड्रॉयड वर्जन की बात की जाए तो इस फ़ोन में एंड्रॉयड का लेटेस्ट एंड्रॉयड 14 आता है। इसके अलावा वीवो का फन टच OS 14 दिया गया है। तो ये आप देख सकते हैं वीवो Y200 की फर्स्ट लुक, एक न्यू वॉलपेपर ऐड किया गया है वीवो की तरफ से। सबसे पहले इस फ़ोन की जो बायोमेट्रिक्स हैं वो चेक कर लेते हैं। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, और फिंगरप्रिंट काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। एक बार दोबारा टेस्ट करते हैं। फिंगरप्रिंट की स्पीड आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी दिया गया है। फिंगरप्रिंट की स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। इसके अलावा फेस लॉक को चेक करते हैं। फेस लॉक भी काफ़ी फास्ट है। इसके अलावा आ जाते हैं कंट्रोल सेंटर में और इस फ़ोन की फुल ब्राइटनेस आप चेक कर सकते हैं। डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। एमोलेड पैनल दिया गया है इस फ़ोन में। इसके अलावा कुछ फीचर्स दिए गए हैं जिसमें एस कैप्चर है, बैटरी सेवर है, रिकॉर्ड स्क्रीन है। इसके अलावा स्प्लिट स्क्रीन भी कर सकते हैं। अल्ट्रा गेम मोड भी दिया गया है इस फ़ोन में। आ जाते हैं सेटिंग्स में और कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस में आपको दिखा देता हूँ इस फ़ोन में।
तो आप देख सकते हैं 2.8 गीगाहर्ट्ज़ का स्नैपड्रैगन 685 वाला चिपसेट दिया गया है, जो कि 4G मोबाइल प्लेटफॉर्म ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके अलावा जीपीयू की बात की जाए, एड्रीनो 610 जीपीयू दिया गया है, एंड्रॉयड 14 के साथ आता है, 8GB 256GB मेरे पास है वेरिएंट। इसके अलावा 8GB तक आप रैम को एक्सपेंड भी कर सकते हैं। फन टच OS 14 दिया गया है इस फ़ोन में। इसके अलावा इस फ़ोन के कुछ फीचर्स मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सबसे पहले डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में आ जाते हैं। स्क्रीन कलर्स को आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा स्क्रीन सेवर दिया गया है और स्क्रीन रिफ्रेश रेट आप देख सकते हैं 120 हर्ट्ज़ पर आप इस फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन 120 हर्ट्ज़ पर आपका फ़ोन बैटरी काफ़ी जल्दी ड्रेन करेगा। इसके अलावा स्टेटस बार में नोटिफिकेशन मेथड आप चेंज कर सकते हैं। रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और बैटरी स्टाइल एंड परसेंटेज को भी आप चेंज कर सकते हैं। कुछ इस तरह से बैटरी स्टाइल देखने को मिलता है और ये आप परसेंटेज भी शो कर सकते हैं। और इसके अलावा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर में वॉलपेपर वगैरह चेंज करना चाहें तो वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे वॉलपेपर ऐड किए गए हैं वीवो की तरफ से। इसके अलावा थीम्स आप चेंज कर सकते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर भी इस फ़ोन में इंक्लूड किया गया है और इसमें काफ़ी अच्छे थीम्स दिए गए हैं। ये आपको डाउनलोड करना पड़ेंगे। इसके अलावा ये भी आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ये वाला मैं आपको लगा के चेक करवा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी इस फ़ोन में काम करता है। इसके अलावा नोटिफिकेशन वगैरह अगर आप कंट्रोल करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर। और होम सेटिंग्स में होम स्क्रीन स्टाइल चेंज कर सकते हैं। स्लाइडिंग इफेक्ट्स दिए गए हैं। आइकॉन्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देता हूँ। आप आइकॉन का जो साइज़ है वो बड़ा छोटा कर सकते हैं। इसके अलावा इनको राउंड भी कर सकते हैं। और लॉक स्क्रीन सेटिंग्स में कस्टम लॉक स्क्रीन आप अपनी लॉक स्क्रीन को भी एडिट कर सकते हैं और सिंपल मोड भी दिया गया है इस फ़ोन में। इसके अलावा आ जाते हैं डायनामिक इफ़ेक्ट्स में और एम्बिएंट लाइट इफ़ेक्ट दिया गया है और ये कुछ इस तरह से शो होगा। जब भी आपको कॉल या फिर नोटिफिकेशन रिसीव होगी तो कुछ इस तरह से ये इफ़ेक्ट शो होगा। इसकी ट्रांसपेरेंसी विड्थ वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा फिंगरप्रिंट आइकॉन एनिमेशन दिया गया है, ये भी आप चेंज कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट रिकॉग्निशन एनिमेशन, चार्जिंग एनिमेशन, यूएसबी एनिमेशन, स्क्रीन ऑन ऑफ एनिमेशन, ये सब फीचर इस फ़ोन में इंक्लूड किए गए हैं। ऐप्स में ऐप क्लोन वाला फीचर दिया गया है। इसके अलावा नोटिफिकेशन में नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ऑन कर सकते हैं। बैटरी में सुपर बैटरी सेवर है, बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग भी है। यहाँ पर आपको मैनुअली आकर फास्ट चार्जिंग को एनेबल करना पड़ेगा। इसके अलावा अल्ट्रा गेम मोड दिया गया है और शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में स्प्लिट स्क्रीन है, स्मॉल विंडो है, स्मार्ट साइड बार, एस कैप्चर है। इसके अलावा स्मार्ट मोशन में कुछ जेस्चर्स वगैरह दिए गए हैं। रेज टू वेक है, डबल टैप टू वेक है, डबल टैप टू टर्न ऑफ है। इसके अलावा इजी टच वाला मोड दिया गया है। यहाँ पर आपको एक पर्सनलाइज स्किन देखने को मिलती है, ये आप देख सकते हैं। कुछ इस तरह से आप स्क्रीनशॉट वगैरह भी यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा फेस ब्यूटी फॉर वीडियो कॉल है, फ्लैश नोटिफिकेशन, डायनामिक लाइट दी गई है जो कि ऑरा लाइट है, डायनामिक लाइट का काम करेगी। इनकमिंग कॉल्स पर आप इसको एनेबल कर सकते हैं। इसके अलावा नोटिफिकेशन वगैरह पर आप इसको एनेबल कर सकते हैं। और मज़ीद यहाँ पर सिस्टम में सिस्टम नेविगेशन वगैरह चेंज करना चाहें तो ये चेंज कर सकते हैं। ऑर्डर ऑफ नेविगेशन कीज़ भी चेंज कर सकते हैं और इन आइकॉन्स का जो स्टाइल है वो चेंज कर सकते हैं। तो ये थे कुछ फीचर्स जो कि इस फ़ोन में दिए गए हैं। इसके अलावा गूगल की कुछ प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस दी गई हैं। इसके अलावा टिकटॉक है, लिंक्डइन, ब्लॉगबास, नेटफ्लिक्स और फेसबुक वगैरह ये आपको प्री इंस्टॉल्ड देखने को मिलती हैं। आ जाते हैं कैमरा की तरफ। रियर पर दिया गया है 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा। तो एक पिक्चर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो ये पिक्चर क्लिक की है इस फ़ोन के रियर कैमरा ने और पिक्चर काफ़ी अच्छी निकल कर आई है। अगर इसके डिटेल्स की बात की जाए तो 4.19 MB की पिक्चर क्लिक की है रियर कैमरा ने। इसके अलावा जूम की बात की जाए तो मैक्सिमम 10x तक जूम कर सकते हैं। और लाइट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। कुछ इस तरह से इस लाइट का जो कलर है वो चेंज होता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ सेटिंग्स हैं जिसमें टाइमर है, फोटो रेशो है, ग्रिड लाइंस, लेवल मीटर। इसके अलावा कुछ इफेक्ट्स हैं, वाटरमार्क, HDR वगैरह दिया गया है, पोर्ट्रेट मोड है, नाइट मोड है। और वीडियो में आ जाते हैं, स्टेबलाइजेशन मोड दिया गया है 1080 पिक्सल 30 FPS और यहाँ पर 60 FPS 720p दिया गया है। इसके अलावा 720 30 FPS दिया गया है, 1080 पिक्सल 60 FPS
मोड नहीं दिया गया। इसके अलावा मोर फीचर्स में 50 मेगापिक्सल मोड, फोटो, पैनोरामा, डॉक्यूमेंट, स्लो मोशन, टाइम लैप्स, प्रो कैमरा, डुअल व्यू और लाइव फोटो वाला फीचर दिया गया है इस कैमरा में। और इसके अलावा कुछ सेटिंग्स हैं, अगर आप ये करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं। आ जाते हैं फ्रंट कैमरा की तरफ। फ्रंट पर एक पिक्चर में क्लिक कर लेता हूँ। तो ये पिक्चर क्लिक की है इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा ने और इस फ़ोन ने ब्यूटी भी ऐड कर दी है साथ में। पिक्चर काफ़ी अच्छी निकल कर आई है। अगर इसके डिटेल्स की बात की जाए तो 5.97 MB की पिक्चर क्लिक की है फ्रंट कैमरा ने और फ्रंट पर 2x तक जूम भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा ब्यूटी दी गई है, फ़िल्टर्स वगैरह हैं और यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में आपको अपर्चर वगैरह देखने को मिल जाता है। नाइट मोड दिया गया है। इसके अलावा फ़ोटो है, वीडियो में 1080 पिक्सल 30 fps और इसके अलावा 720 30 fps वाला ऑप्शन दिया गया है। मोर में कुछ फीचर्स रियर कैमरा वाले दिए गए हैं और कुछ फ्रंट पर जो फीचर हैं वो अवेलेबल किए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ सेटिंग्स हैं, अगर आप ये करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं। वाटरमार्क है, शटर, काउंटडाउन, फ्लैश और हिस्टोग्राम वगैरह दिया गया है। तो ये थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। इसके अलावा इस फ़ोन के वेट की बात की जाए तो इस फ़ोन का जो वेट है वो 188 ग्राम रखा गया है। बैटरी को चार्ज करने के लिए 80 वाट का अडाप्टर दिया गया है बॉक्स के अंदर और इस फ़ोन में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी दी गई है। ये केस बॉक्स के अंदर ही आता है, ये मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। एक प्लस पॉइंट होता है कि कंपनी जो केस है वो बॉक्स के अंदर ही अवेलेबल कर देती है। तो ये थी Vivo Y200 की अनबॉक्सिंग वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।